माय नेम इज रोहित, खाटू श्याम इलेक्ट्रॉनिक फ्रॉम मोहम्मदी। आप देख सकते हैं हमारे पास एक स्टेंजर PVT 501 एम्पलीफायर आया हुआ था। उसमें भीड़ थी, इस चक्कर में हमने इसका पूरा वीडियो नहीं शूट कर पाया। आपको हम बताते हैं इसमें क्या दिक्कत थी। इसमें मेरा मेन ट्रांसफार्मर से ग्राउंड नहीं आ रहा था, जो कि यहाँ से हमारा शॉर्ट था। इससे हमने ग्राउंड सही किया, तब जाके हमारा ग्राउंड गया। ग्राउंड ना आने की वजह से हमारे मेन कंडेंसर आप देख सकते हैं यहाँ पे आवाज़ कर रहे हैं, बिल्कुल ही ख़राब हो चुके थे। इसी वजह से सेट में हमिंग की प्रॉब्लम आ रही थी और स्पीकर के ऊपर हमारा करंट भी जा रहा था। इस चक्कर में हमने से देखा तो हमें पता लगा कि यहाँ से हमारा ग्राउंड कटता। हमने से काट के यहाँ से पन्नी वगैरह, फिर यहाँ से ग्राउंड को अच्छी तरीके से लपेटा और टैपिंग की है, देख सकते हैं आप। इसके बाद में दोनों कंडेंसर हमने नए डाल दिए। ये ख़राब वाले कंडेंसर हैं, आपको हम आवाज़ सुनाने की कोशिश कर रहे हैं। बिल्कुल ही अंदर से ख़राब हो चुके हैं दोनों कैपेसिटर। इसकी जगह पे हमने ओरिजिनल झुंझुल के आप देख सकते हैं, ये ओरिजिनल झुंझुल वाले हमने लगा दिए हैं। और इसके ये भी हमारे देख सकते हैं आप 15,063 वोल्ट में है, और वो हमारे भी 15,063 वोल्ट में है, देख सकते हैं। इसके आधे हैं। ये हमारा बहुत ही अच्छी ओरिजिनल होता है, काफ़ी होता है, देख सकते हैं। ये रेड कॉम का था पहले, इसकी जगह पर हमने ओरिजिनल वाले लगा दिए झुंझुल के। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका सीरियल नंबर सारा कुछ पढ़ के आता है। और ये हमारा एम्पलीफायर या ट्रांसफार्मर वगैरह सारा कुछ कसेंगे हम। कसने से पहले से हम ऑन करके एक बार देखते हैं हमारा एम्पलीफायर ऑन हो रहा है या अभी हमारी हमिंग आ रही है। स्पीकर वगैरह हमने लगा लिए हैं। सेट को हम सीरीज़ में डाल दिया है, फिर ऑन करेंगे। देख सकते हैं हमने सीरीज में डाल दिया है और सेट को ऑन कर दिया है। ये हमारा सेट ऑन हो गया है बिल्कुल ही। और इसके बाद में इसकी आवाज़ को हम यहाँ पे देख सकते हैं फुल लेवल कर देते हैं, फिर भी हमारी हमिंग नहीं आ रही है। पहले ज़रा सी भी हम आवाज़ खोलते थे, हमारी फुल हमिंग फेंक देता था। कभी कभी इस साइड हमारा इनपुट है, देख सकते हैं बिल्कुल ही अच्छी तरीके से चल रहा है। अगर आपका इस तरीके से अगर फॉल्ट आता है तो आप ध्यान दें, आपका ट्रांसफार्मर से ग्राउंड गायब हो सकता है और कैपेसिटर भी ख़राब हो सकते हैं। इसके चक्कर में आप अपना कार्ड वगैरह ना खोल लें। ज़्यादातर पहली बार ऐसी समस्या आई हुई है हमारे पास, इसी चक्कर में हमने आपको एक वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश की है कि ग्राउंड गायब होने की वजह से हमारे मेन कैपेसिटर ख़राब हो सकते हैं और आपके एम्पलीफायर में भी प्रॉब्लम आ सकती है। इसकी जगह पे आप ड्राइवर बोर्ड को छेड़ें तो गलत होगा। सबसे पहले इसकी वोल्टेज चेक करें और प्रॉपर वोल्टेज आने चाहिए। इसके बाद में इसे ऑन करने के बाद में हम इसके वोल्टेज चेक करेंगे। मल्टीमीटर लाइए, हमारा दोनों साइड बराबर वोल्टेज आने चाहिए और इसके वाइसिंग वोल्टेज भी हम चेक करेंगे। मल्टीमीटर को हम 200 वोल्ट की ऊपर सेट कर लेंगे। ग्राउंड को हम बॉडी से कनेक्ट कर देंगे। इसके वोल्टेज देखेंगे, देख सकते हैं 55.3 वोल्ट जो कि हमारे प्लस के मिल रहे हैं। 55.3 वोल्ट आप देख सकते हैं मीटर के ऊपर, जो कि हमारे माइनस के मिल रहे हैं। अब हमारे वेलर वोल्टेज बन चुके हैं और इसके वाइसिंग वोल्टेज भी आपको हम चेक करा रहे हैं। 0.5 वोल्ट जो कि हमारा बिल्कुल ही सही ड्राइवर वोल्टेज भी आ रहे हैं, वाइसिंग वोल्टेज। ये हमारा सेट ओके हो चुका है। अगर आपको कोई भी एम्पलीफायर वगैरह रिपेयरिंग कराना है तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारा पता है खाटू श्याम इलेक्ट्रॉनिक मोहम्मदी 3। इसके वगैरह बाकी सारे इसके हम पेंच वगैरह अच्छी तरीके से कस के और इसे सेट को क्लोज कर देते हैं।